एक ऐसी हड्डी है जो सिर्फ खांसी करने से टूट सकती है। हाँ, सिर्फ एक तेज खांसी। आपके शरीर का कौन सा हिस्सा? पसली। आमतौर पर पसलियां मजबूत होती हैं, लेकिन जब खांसी बहुत ज्यादा जोर से होती है तो छाती के अंदर प्रेशर इतना बढ़ सकता है कि पसली फ्रैक्चर हो जाए। यह रेयर है लेकिन पॉसिबल है। जब हम खांसी करते हैं, छाती की मांसपेशियां तेजी से सिकुड़ती हैं। दबाव फेफड़ों से पसलियों पर दबाव डालता है, और अगर हड्डी कमजोर हो, क्रैक हो सकती है। सही कैल्शियम, विटामिन डी और हड्डियों की मजबूती बनाए रखने से रिस्क कम होता है। बॉडी एक मशीन है और हर हड्डी जरूरी है, इसलिए हेल्थ को इग्नोर मत करो।